शहर के सबसे बड़े अस्पताल में गुज़िश्ता 8 साल से वेंटिलेटर मशीन ही नहीं है। वेंटिलेटर मशीन मरीजों को मसनूई ऑक्सीजन मुहैया करने का ऑटोमेटिक सिस्टम होता है। सिलेंडर से ऑक्सीजन मुहैया करने से प्रेशर कम, ज्यादा या अदम तवज्जुही से खतरनाक नताइज का खदशा रहता है। वेंटिलेटर मशीन खुद ब खुद मरीज की जरूरत के मुताबिक ऑक्सीजन मुहैया करती है। DHQ में वेंटिलेटर मशीन के ना होने की वजह सरकारी गुर्बत निकली है। अस्पताल ज़राई का कहना है कि मशीन तकरीबन 1 करोड़ की मिलती है। इसके खरीदने के लिए खजाना कोई नहीं है।